जो कफा डोमिनेटेड पर्सन है उनमें एब्जॉर्प्शन ऑफ इमोशन बहुत होता है, और जितनी एब्जॉर्प्शन ऑफ इमोशन होती है उतना ही हमारा लंग्स कफ डेवलप करता है, कफ प्रोड्यूस करता है, ये कह सकते हैं। जितना वो कफ प्रोड्यूस करेगा उतने ही आपको ब्रेन से रिलेटेड और दिक्कतें बढ़ जाएंगी, डिप्रेशन और चीजें। आपको ठंड लगेगी क्योंकि आपके अंदर फ्लेम का लेवल बढ़ गया, कूलिंग आपकी बढ़ गई। अब इसके लिए वो प्राणायाम अच्छे हैं जो हीट जनरेट करें, लेकिन एक्सेल बेस्ड के साथ साथ इनहेल बेस्ड भी हो। जैसे मैंने कपालभाति बताया था, तो कपालभाति अच्छा है, थोड़ा सा तेज भी कर सकते हैं क्योंकि ऐसे लोग लो ब्लड प्रेशर के शिकार होते हैं, तो वो थोड़ा स्पीड में कर सकते हैं, जैसे सामान्य लोग आजकल टेलीविजन पे करते हैं, वो लोग तेज कर सकते हैं। इसके साथ साथ एक और प्राणायाम अग्निसार क्रिया भी कर सकते हैं। अग्निसार क्रिया में 2 टेक्निक को यूज कर सकते हैं आप। एक एक्सेल बेस्ड अग्निसार, सांस को छोड़ करके अग्निसार करना, इस एब्डोमेन को इन एंड आउट करना, और दूसरा इनहेल करके अग्निसार करना। यदि इन दोनों को कर लेंगे तो आपके ब्रेन में ऑक्सीजन की भी कमी नहीं होने पाएगी और आपकी और इम्यूनिटी भी बढ़ जाएगी, और आपका कफ, आपका वाटर लेवल भी कम हो जाएगा। तो जो आपकी बॉडी फूल रही है वो भी कम हो जाएगा, और आपका डिप्रेशन में जाने के चांसेस बहुत कम हो जाएंगे। एंड में ध्यान दो, एंड में नॉर्मल हमारी सीक्वेंस में एंड में उज्जाई प्राणायाम को मैं एंड मानता हूं, एंड में करना चाहिए। ये प्राणायाम में ओम नहीं, उज्जाई प्राणायाम। अब अगर आप उज्जाई प्राणायाम से एंड करेंगे जो कफा डोमिनेटेड लोग, तो वो गलत है। कफा डोमिनेटेड पर्सन को एंड में उसी प्राणायाम से एंड करना चाहिए जो थोड़ा सा हीट जनरेट करे, रिलैक्सेशन वाले प्राणायाम से बिल्कुल नहीं। कफा डोमिनेटेड पर्सन को अपने लेफ्ट ब्रेन को एक्टिव करके ही एंड करना चाहिए।